जींद के एकलव्य स्टेडियम में पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं राज्यसभा सांसद वीरेंद्र सिंह द्वारा आयोजित आस्था रैली में संबोधित करते हुए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि देश के प्रथम गृह मंत्री स्वर्गीय सरदार वल्लभ भाई पटेल का सपना था कि भारत एक अखंड भारत बने। उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि देश को अखंड भारत बनाने का कार्य जो आज़ादी के 72 वर्ष बीत जाने पर भी नहीं हुआ, वह देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मात्र 75 दिन के कार्यकाल धारा 370 एवं अनुच्छेद 35A हटाकर कर दिखाया। उन्होंने कहा कि आज कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत एक है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि पूर्व की सरकारें वोट बैंक की राजनीति के चलते कश्मीर से धारा 370 नहीं समाप्त कर रही थी, लेकिन वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वोट बैंक की राजनीति ना तो पहले कभी की, ना ही भविष्य में करेंगे। उन्होंने दावा किया कि हरियाणा के आगामी विधानसभा चुनाव में अब की बार 75 पार कर पूर्ण बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी दोबारा से मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अगुवाई में बनाएगी। मुझे वापिस भेजा। मैं विधानसभा चुनाव में आया, आपने पूर्ण बहुमत की सरकार बना दी। मैं लोकसभा में आया, इतना प्यार दिया कि मोदी जी के नेतृत्व में 300 पार हरियाणा की जनता ने हमें करा दिया। हरियाणा की जनता ने, और इस बार भी जब चुनाव होगा, मुझे मालूम है कि वीरभूमि फिर से एक बार मोदी जी को आशीर्वाद देगी, हमारे मनोहर लाल जी को आशीर्वाद देगी। मित्रों, अभी अभी मोदी जी की सरकार बनी है, कहने को तो 75 दिन हुए हैं, मगर जो सरकारें 5 साल में काम नहीं करती है, वो काम मोदी जी की सरकार ने 75 दिन के अंदर पूरा करने का सबसे बड़ा काम, जो सरदार पटेल का स्वप्न था, एक पूरा देश एक अखंड भारत बने, एक रस भारत बने, और इसमें धारा 370 भी, धारा 370 देश के मुकुटमणि कश्मीर को कहीं न कहीं भारत के साथ छूटते हुए रोकने का एहसास। आज न्यूज़ के लिए हिसार से प्रवीण कुमार की रिपोर्ट। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।